क्या बोल रहा है? Hey yo, good morning everyone. My name is Shan and welcome to another video. तो आज है संडे और आज मैं निकला हूँ आशीष के साथ। तो आज वो अपने बाइक पे ये एग्जॉस्ट लगाएगा। सो दिस इज़ द ज्वेल जोसेफ रेसिंग कॉन्सेप्ट एग्जॉस्ट स्पेसिफिकली फॉर R15 एंड जैसे आप लोग देख सकते हैं ये पूरा फुल सिस्टम एग्जॉस्ट है। तो ये वो अपने बाइक पर लगाएगा। तो वो अपने बाइक के घर पे है। तो ये आज वर्जन S एंड वर्जन 2, तो वो वर्जन 2 पे लगाएगा ये। तो चलिए मैं एग्जॉस्ट थोड़ा बाद में दिखाता हूँ। तो पहले चलिए। तो जैसे आप लोग देख सकते हो बाइक पे काम शुरू हो गया है। तो अभी इस पे एग्जॉस्ट लगेगा। तो अभी पूरा मतलब बाइक मतलब पूरा खोला जाएगा इस पोर्शन को, फिर वो एग्जॉस्ट लगेगा इस पे। तो जैसे देखा, जैसे उधर पे एग्जॉस्ट रखा हुआ है, इधर पे ये एग्जॉस्ट है। तो चलिए। ये जो गैरेज है यहाँ पे हम लोग का जो सब बाइक है उसका काम होता है। तो नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और स्क्रीन में भी आ रहा है। तो अगर आप आना चाहते हो बाइक का कुछ काम करवाने के लिए, ये है। तो ये काम करता है। तो ही इज़ अ गुड मैकेनिक। तो इनसे काम करवा सकते हो आप। तो अभी वो काम कर रहा है। तो अभी कुछ टाइम लैप से समझाते हैं। जैसा आप लोगों ने टाइम लैप्स पे देखा कि साइलेंसर लग चुका है। तो अभी जस्ट कुछ नट्स वगैरह लगेगा एंड द बाइक विल बी रेडी। तो अभी रेडी होने के बाद ही बाइक स्टार्ट होगा। तो तब एग्जॉस्ट नोट सुनाएंगे, कुछ फ्लाई वाइज देंगे। तो नट पहले लगे फिर बाइक स्टार्ट करेंगे। गाड़ी न्यूट्रल है, गाड़ी न्यूट्रल है तो करबो।
तो साइलेंसर लग चुका है बाइक पर, तो वो रहा बाइक। तो लास्ट जो फेयरिंग वेयरिंग है वो सब लग रहा है। तो कमेंट करके बताना कैसा लगा, और इस वीडियो का भाई शेयर ज़रूर करना। तो आप जो कोई भी आपका फ्रेंड है जो R15 है उसके पास, और अगर वो कुछ साइलेंसर वाइलेंसर लगाना चाहता है तो कमेंट करके मतलब उसको शेयर करना, कमेंट करना कि कुछ हेल्प हो जाएगा उन लोगों का। तो रेसिंग कॉन्सेप्ट्स में डुअल चैनल का साइलेंसर बहुत अच्छा है। तो स्पेशली वो 220 के लिए ही बनाता है, पर R15 का वो नया लॉन्च है। तो एंड दिस इज़ अ फुल सिस्टम दो, तो अच्छा है साइलेंसर। तो विद दैट सेड आई एम एंडिंग दिस वीडियो आउट हियर। इफ यू लाइक दिस वीडियो डू अ थम्स अप, कमेंट करके बताना कैसा लगा साउंड। Click here to subscribe, click here to watch my last video, and don't forget to share.